क्षेत्रवासियों को न्यू ईयर सर्विस की ओर से दीपावली की, भाई दूज की व धनतेरस की हार्दिक शुभकामनाएं देना चाहता हूं। साथ ही साथ मैं आप सभी क्षेत्रवासियों को ये भी सुनिश्चित कराना चाहता हूं कि हमारी शॉप पर अप्लायंसेस की हर एक रेंज उपलब्ध है। इसमें टीवी, फ्रिज, वॉशिंग मशीन, गीजर, इलेक्ट्रिक चिमनी, आरओ आदि उपलब्ध है। साथ ही साथ हम होम सर्विस की सुविधा भी उपलब्ध करा रहे हैं और होम डिलीवरी की भी सुविधा भी उपलब्ध करा रहे हैं। आपको हमारी साइट पर जाकर एक आवेदन करना है। उसमें आपको तय समय पर गीजर, आरओ, चिमनी, एलईडी टीवी, फ्रिज, वॉशिंग मशीन का मैकेनिक उपलब्ध हो जाएगा। जिस समय पर आप चाहते हो कि इस समय पर आप फ्री हो और हमारे घर पर बंदा आए, उस समय पर बंदा आपको उपलब्ध होगा। साथ ही साथ दिवाली के शुभ अवसर पर आप सभी लोगों के लिए हमारे पास इंडियन लड़ियों की भी एक आकर्षक रेंज है। अगर आप इच्छुक व्यक्ति जो भी चाहता है अपने घर पे सजावट के तौर पर, आप हमें कॉल कर सकते हो। आपको इस सजावटी सामान की उपलब्धता भी घर पर ही मुहैया कराई जाएगी। धनतेरस और दीपावली की आपको बहुत बहुत बधाइयाँ। आपकी दीपावली आपके लिए और आपके परिवार वालों के लिए बहुत अच्छी रहे। बस आपकी एक ही गुजारिश है, जब बाजार पे निकलते हैं तो कृपया अपना मास्क लगा के रखें, क्योंकि कोरोना का संकट अभी धन्यवाद। मैं आरोग्य क्लिनिक से डॉक्टर अर्जुन मार्केट धन्यवाद।